व्हाट्सएप नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम। गाइज अगर आपको व्हाट्सएप पर नोटिफिकेशन साउंड का एरर आ रहा है, नोटिफिकेशन साउंड की आपको व्हाट्सएप पर प्रॉब्लम आ रही है, तो इसका सलूशन मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू कर देते हैं। गाइज व्हाट्सएप में अगर आपको कॉल आ रहा है तो उसका घंटी नहीं बज रहा है, मैसेज आ रहा है तो उसका घंटी नहीं बज रहा है, आप कॉन्वर्जेशन कर रहे हैं तो कॉन्वर्जेशन का टोन भी आपको दिखाई नहीं दे रहा है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाऊंगा कि प्रॉब्लम आपको क्या आ रही है। प्रॉब्लम मुझे नहीं आ रही थी, मैंने खुद जानबूझकर क्रिएट की है, क्योंकि जब मैं आपको प्रॉब्लम दिखाऊंगा तभी मैं आपकी प्रॉब्लम सोल्व कर पाऊंगा। मान लीजिए आपको प्रॉब्लम ये आ रही है, आपको जैसे ही कोई वीडियो कॉल कर रहा है, यहाँ पर किसी ने आपको वीडियो कॉल किया तो वीडियो कॉल का आवाज़ नहीं आ रहा है। यहाँ से मैं इसे ऐड कर देता हूँ। अब गाइज मान लीजिए आपको कोई ऑडियो कॉल करता है, जैसे कि वॉइस कॉल अगर आपको किसी ने किया तो वॉइस कॉल का आवाज़ भी नहीं आ रहा है, आप देख सकते हैं। अब गाइज ऐसे में होता क्या है, जब आपका फ़ोन बंद होता है यानी कि व्हाट्सएप बंद होता है, तो ऐसे में आपको जब कोई मैसेज करता है तो उसका एक ट्यून होता है जो आपको बजता है, उसे मैसेज टोन भी बोलते हैं, और एक होता है कॉन्वर्जेशन टोन। मैसेज टोन वो होता है जब आपका व्हाट्सएप क्लोज है, आप कोई और काम कर रहे हैं, तब आपको एक नोटिफिकेशन आता है, तो वो मैसेज टोन होता है। अब हम मैसेज टोन चेक करेंगे, क्या मैसेज टोन बज रहा है। मैसेज हमने सेंड कर दिया है और यहाँ पर आ भी चुका है, लगभग यहाँ पर आप देख सकते हैं आ चुका है, लेकिन टोन नहीं बज रहा है, मैसेज टोन नहीं बज रहा है, आप देख सकते हैं। अब कॉन्वर्जेशन टोन देखते हैं बजता है या नहीं बजता है। कॉन्वर्जेशन टोन तब बजता है जब हम चैट के अंदर होते हैं, बातचीत चल रही होती है। तो यहाँ पर देखते हैं, यहाँ से सेंड हो चुका है, सेंड होने की आवाज़ आ चुकी है, लेकिन कॉन्वर्जेशन टोन यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं आया है। आप ध्यान से सुनिएगा, देखिएगा जी, यहाँ से आवाज़ आई है, यहाँ से नहीं आई है। अब यहाँ से हम सेंड करके देखते हैं, क्या सेंड करने की आवाज़ यहाँ से शो होती है। तो गाइज यहाँ से सेंड करने की आवाज़ भी नहीं आई है, यानी कि कॉन्वर्जेशन टोन भी बंद है, वॉइस टोन भी बंद है, वीडियो कॉल का टोन भी बंद है और मैसेज टोन भी बंद है। तो इसे आप कैसे ठीक करेंगे, कैसे आप इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे। सो गाइज इसके लिए आप सबसे पहले व्हाट्सएप ऐप को ओपन करेंगे। मैं शुरू से बता रहा हूँ इसलिए ध्यान से देखिएगा। व्हाट्सएप ओपन किया, फिर थ्री डॉट पर टच करेंगे, सेटिंग में जाएंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे, नोटिफिकेशन पर टच करेंगे। सबसे पहले आपको दिखाई देगा कॉन्वर्जेशन टोन। कॉन्वर्जेशन टोन चालू करेंगे तो यहाँ पर जो मैसेज टोन है वो आने लगेगा। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको भेज के दिखा देता हूँ, तो यहाँ पर ये मैसेज टोन नहीं आया है, अभी कॉन्वर्जेशन टोन हमने ऑन किया है। कॉन्वर्जेशन टोन हम चैट के अंदर जाकर चेक करते हैं, तो आज आपने देखा कॉन्वर्जेशन टोन वर्क करने लगा है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे, मैसेज टोन को ऑन करेंगे, नोटिफिकेशन पर हमने टच किया और उसके बाद यहाँ पर क्लासिक पर, उसके बाद यहाँ पर आप टोन सेट करेंगे, कौन सा टोन आपको लगाना है। तो ये टोन मैंने मैसेज टोन पर लगा दिया है। अब मैंने बैक कर दिया है, बैक कर दिया है। अब देखते हैं मैसेज टोन बजता है या नहीं। तो गाइज मैसेज टोन वर्क करने लगा है। उसके बाद गाइज जो रिंगटोन है बज नहीं रहा था, वीडियो कॉल और वॉइस कॉल वाला, तो वीडियो कॉल और वॉइस कॉल वाला, तो यहाँ पर हम उसे भी चेक करेंगे। उससे पहले हम यहाँ पर ग्रुप टोन ऑन कर देते हैं। ग्रुप टोन में मैंने एक टोन लगा दिया है। उसके बाद गाइज यहाँ पर कॉल वाली टोन पर हम टच करेंगे, और यानी कि रिंगटोन पर टच किया, उसके बाद क्लासिक, और यहाँ पर हम टोन सेलेक्ट करेंगे। तो ये टोन हमने सेट कर लिया है। उसके बाद यहाँ से बैक करेंगे, बैक करेंगे। अब गाइज हम कॉल करके देखते हैं। पहले मैं वॉइस कॉल करूँगा, तो गाइज वॉइस कॉल का रिंगटोन आ चुका है। अब हम वीडियो कॉल ट्राई करेंगे। तो गाइज आपने देखा, अब हमारा व्हाट्सएप परफेक्टली वर्क कर रहा है। कॉन्वर्जेशन टोन, मैसेज टोन, वॉइस कॉल, वीडियो कॉल की रिंगटोन सब हमने सही कर दिया है। सब कुछ हमारा जो व्हाट्सएप है प्रॉपरली सही काम करने लगा है। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।